जिंदगी में कभी भी अकेले पड़ जाएंगे तो ज्यादा चिंता मत करिएगा। जब सब कुछ खो देगा तू, तब भी तेरे साथ रहेगा तू। योद्धा रणभूमि की चिंता नहीं किया करते, योद्धा चिंता किया करते हैं तो अपने शौर्य और अपने पराक्रम की चिंता किया करते हैं। लोगों की भीड़ जुटाने की कोशिश मत कीजिएगा सर। ये दुनिया उन लोगों से भरी पड़ी है जो कामयाबी में पार्टी मांगते हैं लेकिन मुश्किल आ जाने पर नजर तक नहीं आते। जब सब कुछ खो देगा तू, तब भी तेरे पास रहेगा तू। जिंदगी में कभी भी अकेले पड़ जाएंगे तो ज्यादा चिंता मत करिएगा।